Good morning, kids. I hope you all are doing well. Today we are going to learn about chapter number 2, Echoing Green. This is a poem written by William Blake. In this poem, the poet describes the scenery of a park. It is a spring day and the children are playing. Many bells are ringing, birds are chirping, and the old folks are talking to each other. So these old sounds are called actually echoing. The poet describes that scene. Okay, let us begin with the poem. The sun does arise and make happy the skies. The merry bells ring to welcome the spring. The skylark and thrush, the birds of the bush, sing louder around to the bell's cheerful sound, while our sport shall be seen on the echoing green. So the poet is saying जो सन अराइज हो चुका है एंड मेक हैप्पी द स्काइज. सन के अराइज होने से जो स्काइज हैं वो हैप्पी नज़र आ रही हैं. द मेरी बेल्स रिंग टू वेलकम द स्प्रिंग. जो मेरी बेल्स हैं वो रिंग कर रही हैं और स्प्रिंग सीजन जो है वो स्टार्ट हो चुका है. द स्काईलार्क एंड थ्रश, द बर्ड्स ऑफ द बश, सिंग लाउडर अराउंड टू द बेल्स ऑफ द चीयरफुल साउंड. जो मेरी बेल्स रिंग कर रही हैं उसी की आवाज़ सुनकर या उसी के ही रिस्पॉन्स में स्काईलार्क और थ्रश जैसे बर्ड्स भी सिंग कर रहे हैं. दे आर ऑल्सो सिंगिंग, दे आर ऑल्सो चिपिंग. While our sports shall be seen on the echoing green. While our sports क्यों बोला गया है? Because William Blake is assuming himself as a little boy, as a little kid who is playing in the park. So he says that कि जो हम गेम खेल रहे हैं वो भी echoing green पर देखी जा सकती हैं. Echoing is a word used for many sounds. Like हमने इस पैराग्राफ में रीड किया है कि बहुत सारी आवाज़ें आ रही हैं. बेल्स की आवाज़ आ रही है, बच्चों के शोरगुल की आवाज़ आ रही है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं उनकी आवाज़ें आ रही हैं. जो स्काईलार्क और थ्रश जैसे सिंगिंग बर्ड्स हैं, दोज आर ऑल्सो चिपिंग. सो ये जो सारी की सारी साउंड्स हैं दैट आर कॉल्ड इकोइंग. एंड ये जो साउंड हैं ये कहाँ पर हो रही हैं? एक पार्क में. एंड पार्क लुक्स ग्रीन, दैट्स वाई इट सेज इकोइंग ग्रीन. Second paragraph is, Old John with white hair does laugh away care, sitting under the oak among the old folk. They laugh at our play and soon they all say, such were the joys when we all, girls and boys, in our youth time were seen on the echoing green. जैसा कि हम पिक्चर में देख सकते हैं दैट मेनी चिल्ड्रन आर प्लेइंग अराउंड एंड सम ओल्ड फोक्स आर ऑल्सो सिटिंग अंडर द ट्री एंड दे आर टॉकिंग टू ईच अदर. सो व्हाट दे आर टॉकिंग वी आर गोइंग टू रीड. ओल्ड जॉन विद वाइट हेयर. ओल्ड जॉन जो कि जिसके वाइट हेयर हैं, डज लाव अवे केयर, ही इज़ लाफिंग, सिटिंग अंडर द ओक, एंड वो ओक ट्री के नीचे बैठा है अमंग द ओल्ड फोक, अपने जैसे ही और लोगों के साथ. दे लाफ एट आर प्ले, वो जिन भी लोगों के साथ वो बैठा है वो हमें देखकर मुस्कुरा रहे हैं, खुश हो रहे हैं. एंड सून दे ऑल से, और उनमें से किसी ने बोला, सच वर द joys when we all girls and boys in our youth time were seen on the echoing green. ओल्ड फोक्स जो कि बूढ़े हो चुके हैं अब वो ऐसे नहीं खेल सकते जैसे बच्चे खेल रहे हैं. सो दे आर टॉकिंग कि जब हम लोग भी बच्चे हुआ करते थे तो हम लोग भी इन्हीं की तरह ही ग्रीन पार्क्स में इसी तरीके से खेला करते थे. थर्ड पैराग्राफ इज, Till the little ones weary, no more can be merry. The sun does descend and our sports have an end. Round the laps of their mothers, many sisters and brothers, like birds in their nest, are ready for the rest, and sports no more seen on the darkening green.
Now in the third paragraph, the sun is descended means the sun जो है वो ढलने लग गया है, मीन्स शाम होने लग गई है. जो छोटे छोटे बच्चे जो गेम खेल रहे थे अब वो बिल्कुल थक चुके हैं, एंड नाउ दे आर नॉट हैप्पी, दे आर टायर्ड, एंड आर स्पोर्ट्स हैव एन एंड बिकॉज नाइट होने लग गई है, इवनिंग होने लग गई है, डार्क होने लग गया है. तो बच्चों ने खेलना बंद कर दिया है और अब वो थक टूट कर राउंड द लैप्स ऑफ देयर मदर्स मैनी सिस्टर्स एंड ब्रदर्स लाइक बर्ड्स इन देयर नेस्ट आर रेडी फॉर द रेस्ट. जैसे कि छोटे छोटे बर्ड्स शाम के टाइम पे अपने नेस्ट में वापस चले जाते हैं, वैसे ही बहुत सारे सिस्टर्स एंड ब्रदर, बहुत सारे बच्चे अपने घर चले गए हैं अपनी मम्मा की गोदी में सोने के लिए. एंड स्पोर्ट्स नो मोर सीन, अब कोई भी वहाँ पर गेम नहीं खेल रहा है ऑन द डार्कनिंग ग्रीन because it is night, so it says darkening green. I hope you understood this poem. Thank you. Have a nice day.